सो सिस्टम हैकिंग, ओके। इस पूरे चैप्टर का जो मीनिंग होता है टू फाइंड द वल्नरेबिलिटी फॉर फाइंड वल्नरेबिलिटी VULNER vulnerability for machine and perform access based attack. ओके, तो किसी भी मशीन की वल्नरेबिलिटी पता करना है एंड उस पे जो भी एक्शन या एक्सेस बेस्ड अटैक परफॉर्म करा जा सकता है उसको करना, इसका अंडर सिस्टम हैकिंग। ओके, सो देयर इज मल्टीपल्स टाइप्स ऑफ वल्नरेबिलिटी इन अ सिस्टम। अगर हम लोग एक सिस्टम की वल्नरेबिलिटी की बात करें तो ऑलरेडी आई टोल्ड लाइक देयर इज पासवर्ड बेस्ड वल्नरेबिलिटी। ओके, देयर इज नो नीड टू असाइन बेसिस पासवर्ड। ओके, बेसिस पासवर्ड अगर आपका है ऐसे कुछ तो प्रॉब्लम होएगी। एंड सेकेंड, ऑलवेज यूज कॉम्प्लेक्स पासवर्ड। ओके, लाइक साइन सिंबल एंड एवरीथिंग, एंड अपडेट योर ऑपरेटिंग सिस्टम। ओके, रेगुलर बेसिस अपडेट योर एप्लीकेशंस। सो अपडेट एप्लीकेशंस टू सिक्योर योर मशीन। ओके, सो दीज आर द प्रिकॉशंस। बट you can also use genuine source of application. अगर कोई भी application आप install कर रहे हो then you can use genuine source. Okay, no need to find any third party cracked or these all versions, because जितने भी इस तरीके के applications होते हैं वो सभी क्या होंगे, आपके system को कॉम्प्रोमाइज करने में हेल्प करेंगे हैकर की। तो नो नीड टू गो फॉर थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस। अगेन देयर इज मल्टीपल्स टूल्स। आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट हाउ मेनी टाइप्स ऑफ टूल्स वी कैन यूज इन सिस्टम हैकिंग, लाइक हाइड्रा। ओके, टूल्स की अगर हम लोग बात करें तो लॉट्स ऑफ टूल्स अवेलेबल लाइक हाइड्रा फॉर ब्रूट फोर्स अटैक, for FTP based server, and also you can use burp suit, okay, for web based attack. Okay, so multiple types of tool we can use to compromise any target. Okay, and multigo, we cannot use these all things. Hacker or attacker can use these all things, or also hacker and attacker can use a script to perform these all attacks. Okay, so as per knowledge, as per skills, hacker or attacker perform the attack. Okay, and also there is multiple type of Hascat, HASSCAT, Hascat tool, and Puppy. Already I told about this tool. So these are the tools where you can ittercap. So these are the tools where you can use to perform the attack. Okay, already you can use meta exploit framework to execute exploit and payload. Okay, ये बहुत ही बड़ा एक वो हो जाता है attack, exploit and payload. Okay, so किसी भी तरीके का exploit and payload के लिए हम लोग meta exploit framework के अंदर जाकर काम कर सकते हैं. Okay, clear है ना इतना? एंड अगर कुछ सर्विसेज की हम लोग बात करें तो जैसे वल्नरेबिलिटी अगर हम लोग पता कर रहे हैं रिलेटेड सर्विस वल्नरेबिलिटी, या किसी भी नेटवर्क में कोई सर्विस या कोई पोर्ट ओपन है, तो एफटीपी की सर्विस फाइल को अपलोड एंड डाउनलोड करने के लिए होता है, फाइल अपलोड एंड डाउनलोड करने के लिए, एंड पोर्ट नंबर क्या होता है इसका 21 होता है, एंड टेलनेट की जरूरत पड़ती है टू एक्सेस रिमोट डिवाइसेस, रिमोट एक्सेस यूजिंग टर्मिनल,
It means Telnet is used to access the remote devices with the help of terminal, a terminal based remote protocol. Okay, and the port number of Telnet is 23. Okay, and also you can use HTTP vulnerability, and HTTP stand for hypertext transfer protocol. Text in text, इसको बोला जाता है in short. तो this is the web based attack and web application execute करने के लिए HTTP server execute किया जाता है. So HTTP runs over 80 number port and also you can use HTTPS. I think HTTPS runs over 443. Okay. So by default encrypted port होता है and also you can use POP like post office protocol. And the port number of POP is 110. Okay, so this particular protocol is used to receive the message. Okay, receive the message. And one more protocol which is SMTP, and the port number of SMTP is 25. Simple mail transfer protocol to send the messages or email from one source to another. And also you can use SQL Net, IP IMAP version 4. And different types of protocols. आप अगर Google करेंगे like protocols and services, तो ये सब चीजें आप लोगों को पता होना चाहिए, protocols and port numbers. Okay? तो as per requirement आप यहाँ पे देख सकते हो many types of protocols and port है, like FTP का 2021 होता है, SSH का 22 होता है, Telnet का 23 है. Okay, SMTP का. So these are the transfer based protocol and these protocols use the particular protocol to send and receive the information. Okay, with the help of dedicated port number. So you can follow these all port details and service details and transmission protocols details to find the vulnerability or to perform the attack. Okay, and also you can use or you can you can disable these all ports and services, or you can manipulate the port number, or you can forward the port number for these services. Okay, according to your system, and then definitely your service will be safe. Kya ho jayegi wahan pe, wo service safe ho jayegi. Agar maan liya 2021 open hai aur main isko off kar deta hun, then definitely hamara jo service hai wo kya ho jayega, secure ho jayega. Okay, तो मैं यहाँ पे अपने मशीन पर लॉगिन कर लेता हूँ. एंड अभी मैंने यहाँ पे कुछ पोर्ट्स एंड सर्विसेज बताया, एंड गूगल करके आप देख लेंगे जो भी सर्विसेज एंड पोर्ट नंबर यहाँ पे हैं, इन सब का आपको याद होना चाहिए. ओके, यू मस्ट रिमेम्बर, होना चाहिए ये सारी चीजें, ताकि अगर नेक्स्ट कुछ भी अगर हम लोग परफॉर्म करते हैं तो ये सारी चीजें कर सके. एंड देन ऑल्सो फाइल सिस्टम अटैक नीड अ वर्ड लिस्ट. अगर आप किसी को ब्रूट फोर्स करते हो ना, फॉर एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट टू कम्प्रोमाइज एनी पासवर्ड, ओके, लाइक इफ यू वॉन्ट टू कम्प्रोमाइज एनी सिस्टम पासवर्ड, सो वॉट इज द प्रोसेस. ओके, सो सिस्टम जो भी हमारा कॉम्प्रोमाइज करने के लिए हम लोग रेडी कर रहे हैं, लाइक फॉर एग्जाम्पल दिस इज हैकर और अटैकर and try to hack a machine which is Windows 7 and Windows 7 has a password. This particular machine have a password and password is 123456. Okay, see, this is the simple password or normal password. Normal password. So what is the process of dictionary attack or brute force attack or password based attack? So hacker and attacker use the Kali Linux machine and create a payload for your Windows 7 machine, or try to access or try to log in into your Windows 7 machine. After scanning, after footprinting, gathering of information about the particular target, he will try to access in your मशीन. ओके, सो स्कैनिंग, फुटप्रिंटिंग, ये सारी चीजें कर लेने के बाद, वो ऑपरेटिंग सिस्टम की डिटेल्स पता कर लेने के बाद, ओएस वगैरह को पता कर लेने के बाद, ही विल ट्राई टू ब्रूट फोर्स योर प्रिविलेज. ओके, ब्रूट फोर्स योर पासवर्ड. सो व्हाट इज द पासवर्ड लिस्ट. नेक्स्ट हमारा आ जाता है कि पासवर्ड लिस्ट. सो इन Kali Linux देयर इज मल्टीपल्स ऑफ पासवर्ड लिस्ट आर अवेलेबल. ओके, अगर आप बोलो यहाँ पे, तो इन Kali Linux में क्या होता है कि मल्टीपल्स ऑफ इनबिल्ट पासवर्ड लिस्ट होता है. सो Kali Linux स्टोर्ड मल्टीपल
default password list. Okay, so anyone have any idea that what is the location of these all password list? No. Okay, so Kali Linux. हाँ बताइए. सेटिंग में होता है ना सर पासवर्ड का लोकेशन. लोकेशन क्या होता है? सेटिंग में रहता है ना सर. वेब जो हम ब्राउजिंग करते हैं ना उस टाइम ऑप्शन आता है ना सेव और नेवर बोल के. ओके, सो काली लिनक्स पास कुछ पासवर्ड लिस्ट में दिखा दूं, जैसे rockyou.txt करके होता है, wordlist.txt करके होता है. ओके, तो ये बहुत बड़ा पासवर्ड लिस्ट ऑलरेडी हमारे काली लिनक्स के अंदर होता है, और इसके लिए हमें किसी भी तरीके का पासवर्ड लिस्ट और इसमें डाउनलोड और वो सब करने की जरूरत नहीं है. ओके, लाइक आप देखो यूजर शेयर, यूजर शेयर के अंदर होता है, दिस इज द लोकेशन. ओके, एंड इफ यू वांट टू सी द ऑल लिस्ट देन यू कैन फाइंड विद द हेल्प ऑफ लिस्ट डायरेक्टरी. ओके, सो दिस इज द कमांड टू लिस्ट द डायरेक्टरी एंड दिस इज द लोकेशन वेयर ऑल पासवर्ड विल बी स्टोर्ड, जहां पे सारा पासवर्ड आपका क्या होगा, स्टोर्ड होगा. ओके, then you can find the best word list according to your attack. Like if you want to install the word list or if you want to install Crunch, okay? Already Crunch is inbuilt in your Kali Linux machine. With the help of Crunch tool, you can create your own word list, okay? So C-R-U-N-C-H, Crunch, okay? This tool is used to create word list in your Kali Linux. Okay? आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल डेडिकेट करना है कि चार डिजिट का पासवर्ड चाहिए, पांच डिजिट में चाहिए और क्या रेंज चाहिए, तो क्रंच आपका सॉफ्टवेयर जो है वो उसको तोड़ देगा या सॉरी उसका पासवर्ड लिस्ट क्रिएट कर देगा. सो यहाँ पे हम लोग मेंशन कर सकते हैं कि काली लिनक्स हैव मल्टीपल वर्ड लिस्ट टू परफॉर्म ब्रूट फोर्स अटैक. ओके, ब्रूट फोर्स अटैक, जबरदस्ती किसी के पासवर्ड को ब्रेक करना. सो यहाँ से हैकर अटैकर क्या करेगा, डिक्शनरी में मल्टीपल सब पासवर्ड होंगे और वो यहाँ पे अटैक करेगा. एंड देन डेफिनेटली अगर एक सिंपल सा पासवर्ड है 3 digit 4 digit का, तो वो क्या कर लेगा, अटैक कर लेगा. ओके, एक्सेस कर लेगा. सो सिंपल कि हमें ऐसा कोई पासवर्ड नहीं देना है, हमें ऐसा पासवर्ड देना है कि जो कोई सोच ना सकता हो, या सिंपल मतलब जो कोई उस तरीके का पासवर्ड ना क्रिएट कर पाए. लाइक अगर मैं यहाँ पे दे देता हूँ हेलो, मैंने ये दे दिया हेलो, और मैंने इसकी स्पेलिंग में HELLOW कर दिया. ओके, डबल H कर दिया, ऐसे मैंने कर दिया, और मैंने यहाँ पे 123 @25259. ओके, इससे पहले मैंने लिख दिया कुछ और वैल्यू लाइक 2222 ऐसे कुछ, मतलब एकदम कॉम्प्लेक्स पासवर्ड होना चाहिए, नो वन कैन गेस. ओके, एंड नॉट इजी टू अंडरस्टैंड कि वर्ड लिस्ट के अंदर कोई ऐसा पासवर्ड लिस्ट बना ले, तो एक कॉम्प्लेक्स पासवर्ड हमें हमेशा क्या करना चाहिए, तैयार करना चाहिए. तो काली लिनक्स में जो लोकेशन होता है वो /usr/shares/word-list. ओके, so this is the location where all word lists are available in your Kali Linux, like this. See, this is the Kali Linux terminal, and okay, main yahan pe open karta hu ls -l with permission. If you want to check the list with permission, there is no need to check the list with permission. You can type ls /usr/share/word-list, hit enter. Okay, so these are the password list like dirb
I think this is the Durbuster and GoBuster. Durbuster and GoBuster is also used to perform the different types of attack, brute force attack, and these all things. Okay, and this is for Wi-Fi based details, and this is the rocku.txt.gz. Okay, approx. This will have multiples of combination, multiples of password combination. Okay, you can use this particular password list, and also you can type meta exploit hit enter. Okay, like these are the meta exploit based password. You can see meta exploit slash enter. See, these are the password list for meta exploit. Okay, like if you want to perform, if hacker or attacker perform FTP based attack, then see, this is the TFTP based attack password list SID. Okay, SID mean it may be मतलब कि यूजर आइडेंटिटी, और इट मे बी सर्विस सेट आइडेंटिफायर. आई डोंट नो व्हाट इज द एग्जैक्ट पासवर्ड लिस्ट फॉर पर्टिकुलर टारगेट, बट यहाँ पे में भी ये सारी चीजें होती है. एंड देन ऑल्सो रूट यूजर पासवर्ड लिस्ट, राउटर्स बेस्ड पासवर्ड लिस्ट, मल्टीपल्स ऑफ पासवर्ड लिस्ट ओवर देयर. ओके, इफ यू वॉन्ट टू ओपन एनी पासवर्ड लिस्ट एंड इफ यू वॉन्ट टू चेक द कंटेंट्स इन पर्टिकुलर पासवर्ड लिस्ट, देन यू कैन टाइप विम स्पेस स्लैश यूएसआर, सॉरी यूएसआर USR slash share slash word list and meta exploit and FTP. I think, is there any no FTP? So you can use TFTP, TFTP based password list, and see, these are the password which contains the details. Okay, like see, press I and see. These are the पासवर्ड लिस्ट. ओके, इस तरीके से पासवर्ड लिस्ट होता है. आप देख सकते हो यहाँ पे डॉट बिन, डॉट ये, डॉट cfg एंड मेनी थिंग्स. देख रहे हो, प्रेस्टीज, एवरीथिंग. ओके, तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि ये एक अटैक है. जब भी हमें एक TFTP बेस्ड अटैक करना होता है, ये हैकर अटैकर जब भी परफॉर्म करेगा, देन ही कैन यूज द पर्टिकुलर डेटा, और ये सारी चीजें हैं. एंड अभी कौन बता रहा था सेटिंग से क्या चीज, काली लिनक्स की नहीं, सेटिंग? पासवर्ड नो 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 सर, वो पासवर्ड बोल रहे थे ना, तो मैं बोल रहा था कि वो सेव रहता है ना, तो गूगल में बोल रहा था, गूगल में मतलब गूगल सेटिंग में रहता है ना सर पासवर्ड सेविंग, हम अच्छा जो भी ब्राउजर पर. पासवर्ड. हाँ ये सब प्रोसेस. हाँ, ब्राउजर में भी ये सबसे बड़ा एक वल्नरेबिलिटी है कि हम लोग अपने कंप्यूटर सिस्टम पर जो ब्राउजर यूज करते हैं ना, लाइक गूगल क्रोम या जो भी फायरफॉक्स एवरीथिंग, तो अपने जीमेल का जो पासवर्ड है, मल्टीपल्स ऑफ जीमेल, फेसबुक, वट एवर, जितने भी पासवर्ड्स हैं, सारा कुछ उसके अंदर सेव कर देते हैं. ओके, जैसे यहाँ पे ये चीज है, तो यहाँ पे सिंक मैंने ऑन कर दिया है ये, और ये मेरा ईमेल आईडी है. बट दिस इज फॉर स्टूडेंट ईमेल आईडी. आई थिंक अगर ऐसे हमारी 10 ईमेल आईडी कोई हैक कर ले या कॉम्प्रोमाइज कर ले, देन आई डू नॉट केयर. मैं उसको केयर नहीं करता, क्योंकि दिस इज ओनली फॉर एजुकेशनल कंटेंट, सॉरी, एजुकेशनल ईमेल आईडी, कि अभी हमें कुछ यहाँ पे यूज करना है सारी चीजें. ओके, तो ये सब चीजें कर सकते हैं. नेवर यूज आर सेव योर पासवर्ड इन योर ब्राउजर. ओके, बिकॉज इजिली हैकर अटैकर कैन गेट एक्सेस इन योर ब्राउजर एंड स्टील योर पासवर्ड. सो दीज आर द सेटिंग्स एंड पासवर्ड लिस्ट डिक्शनरी. ये पासवर्ड लिस्ट आप इस्तेमाल कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एक्शन को परफॉर्म करने के लिए. मैं यहाँ पे एक पासवर्ड लिस्ट आपको दिखाता हूँ, लाइक विम स्पेस स्लैश एट सी, नॉट एट सी, यूएसआर स्लैश शेयर्स एंड वर्ड लिस्ट एंड हिट एंटर. लाइक मैं यहाँ पे ls एंड एंटर. सी, अभी यहाँ पे हमारा क्या है, rocku.txtz ये दिया हुआ है. सो सिंपल, अभी अगर मैं यहाँ पे ओके,
ये देखो एक पासवर्ड टेक्स्ट डिक्शनरी, इसको मुझे एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा और काफी बड़ी लिस्ट है तो टाइम लगेगा, तो हम इसको सिंपल सा ओपन करके देख लेते हैं। विम स्पेस स्लैश यूएसआर, देखो क्या मतलब कि जो क्रिएटर होते हैं किस तरीके का पासवर्ड और ये सब बाय डिफॉल्ट सोच कर रखे होते हैं, यहाँ पे ये दिया हुआ है। ओके सो यू कैन टाइप वर्ड लिस्ट एंड देन फास्ट डॉट टी एक्स टी सी, दीज आर द पासवर्ड लिस्ट, नो नीड टू टाइप विम कमांड। ओके इंस्टेड ऑफ विम यू कैन यूज और वी कैन यूज क्यू एक्सक्लेमेशन मार्क बाहर कैट स्पेस, यू कैन यूज कैट स्पेस स्लैश यूएसआर स्लैश शेयर्स वर्ड लिस्ट एंड सी। तो यहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा कैट कमांड से, और अभी देख सकते हो ये ऐसे कुछ पासवर्ड यहाँ पे ये। अब अगर आप नॉर्मल पासवर्ड देते हो सी स्प्रिंग 2017 स्प्रिंग 2016 2015 ओके ऑटोमन, बहुत सारे लोग ऐसे देते हैं ना, पतझड़ का समय, समर का समय है ना, वैसे शीत का समय, एंड ऑल्सो मल्टीपल्स टाइप्स ऑफ पासवर्ड लिस्ट लाइक सोलो प्रिंसेस लॉग इन लेट मी इन मॉन्की मॉन्स्टर ड्रैगन ओके 111 एबीसी 123 बास्केटबॉल बेसबॉल फुटबॉल एंड QWERT अनचेंज्ड स्नो फायर ओके मल्टीपल्स ऑफ पासवर्ड लाइक विस्टा एंटी एक्सपेड प्राइवेट अननोन विग्ड ओके देख सकते हो। तो अगर इस तरीके से आप सोच सकते हो तो ऑलरेडी पासवर्ड लिस्ट है और आपका जो भी पासवर्ड ब्रूट फोर्स करना होगा इस डिक्शनरी के थ्रू वो कर लेगा। ओके एंड ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू सेव योर कॉन्टेंट आर इफ यू वॉन्ट टू सेव योर इंफॉर्मेशन देन यू सेव इन इफ यू वॉन्ट टू सेव योर मशीन डेटा और मशीन इंफॉर्मेशन देन यू कैन यूज यूजर यूज बिट लॉकर। ओके डू यू नो आर एनी वन नो व्हाट इज द बिट लॉकर आर टीपीएम 2.0। टीपीएम 2.0 आर ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म मॉड्यूल बिट लॉकर इज यूज टू इनक्रिप्ट योर होल ड्राइव। ओके इनक्रिप्ट सॉरी इनक्रिप्ट योर ड्राइव डेटा फ्रॉम अनऑथराइज एक्सेस है ना, नो वन कैन क्रिएट नो वन कैन गेन अनऑथराइज एक्सेस। ओके सो अगर कोई भी अगर मान लिया कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर मैंने माय कंप्यूटर के अंदर एक सी ड्राइव है एक डी ड्राइव है एक ई ड्राइव है और हम चाहते हैं ई के अंदर मेरा बहुत ही प्राइवेट इंफॉर्मेशन है माई डॉक्यूमेंट एंड एवरीथिंग इज स्टोर्ड इन द पर्टिकुलर ड्राइव देन वी कैन यूज आर आई कैन अप्लाई बिट लॉकर इनक्रिप्शन। ओके बट बिट लॉकर इनक्रिप्शन इज नॉट कम अंडर आर कम विथ बेस वर्जन ऑफ एनी ऑपरेटिंग सिस्टम लाइक होम बेसिस एटसेट्रा। ओके यू कैन यूज प्रो वर्जन आर अल्टीमेट वर्जन टू यूज बिट लॉकर। ओके सो हाउ यू कैन यूज आर हाउ वी कैन यूज बिट लॉकर लेट मी शो, दिस इज द विंडोज 7 मशीन एंड आई थिंक आई हैव ओनली वन ड्राइव। ओके इफ यू हैव मल्टीपल्स ऑफ ड्राइव देन यू कैन राइट क्लिक ऑन पर्टिकुलर ड्राइव एंड देन यू कैन यूज बिट लॉकर। आई थिंक ये हमारा बेस वर्जन होगा। ओके और अगर बिट लॉकर का आप ऑप्शन देखना चाहते हो तो सिस्टम एंड सिक्योरिटी में आकर आप देख सकते हो, यहाँ पे भी बिट लॉकर का ऑप्शन आ जाएगा बट देयर इज नो एनी बिट लॉकर ऑप्शन मीन ये सपोर्ट नहीं करेगा। तो आप अपनी मशीन पर देखेंगे उसमें बिट लॉकर का ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें आप इजिली अपनी ड्राइव पर राइट क्लिक करके पासवर्ड या इंक्रिप्शन अप्लाई कर सकते हैं। ओके तो ये सेफ रखेगा आपकी मशीन को फ्रॉम इंट्रूडर हैकर अटैकर। ओके एंड ऑल्सो यू कैन चेक सिग वेरिफ। ओके सिग वेरिफ टू यूज द सिग्नेचर वेरिफिकेशन टूल
SIGVERIF, SIGVERIF, SIGVERIF.exe, right? And hit enter. See, this will help you to maintain the integrity of your system. Okay, like critical files have been digitally signed into the any changes to these files can be quickly detected. ओके अगर किसी भी तरीके का हमारे मतलब हमारे सॉफ्टवेयर में हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम इंटीग्रिटी भंग करी गई होगी या इंटीग्रिटी को ब्रेक किया गया होगा, यानी कि जो डेटा है ऑपरेटिंग सिस्टम का उसको ब्रेक किया गया होगा या किसी भी तरीके के मतलब हार्मफुल चेंजेस करे गए होंगे किसी भी वायरस अटैक या किसी भी द्वारा, देन वी कैन इजिली चेक विद द हेल्प ऑफ सिगवेरिफ और सिग्नेचर वेरिफिकेशन की क्या हमारा सिग्नेचर वेरिफिकेशन है। सो सिंपली सबसे पहले आपने रन करना है, ओके जो भी साइंड फाइल्स हैं हम लोग यहाँ से ट्राई कर लेंगे, ये कभी कोई भी ओएस वर्जन पर आपका वर्क करेगा, राइट। विंडोज में ही ज्यादा लैग प्रॉब्लम होती है, इन लिनक्स मशीन आई थिंक नो वन कैन एग्जीक्यूट द पेलोड और वायरसेस ओके इजिली, क्योंकि वहां पे एक्सेस कैसे लेना होता है एग्जीक्यूट करके। सो सिंपल अभी हमारा यहाँ पे ये वर्क हो गया, ओके कर दिया मैंने यहाँ पे, एंड देन यू कैन यूज एडवांस ऑप्शन एंड सी दिस इज द सिगवेरिफ डॉट टीएक्सटी एंड यू कैन क्लिक ऑन व्यू लॉग डिटेल्स एंड सी दीज आर द डिटेल्स फॉर माई मशीन, ओके लाइक साइंड बाई माइक्रोसॉफ्ट, ओके इफ इज देयर एनी अनदर वेंडर आर साइंड डिटेल्स देन बी अलर्ट, बी अवेयर आर बी अलर्ट, वहां पे सावधान हो जाओ कि कोई ना कोई प्रॉब्लम हुई है। तो आई थिंक एवरी थिंग इज साइंड बाई माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सो देयर इज नो इशू, ओके लाइक ACPI, AFB, एवरीथिंग दीज आर द एप्लीकेशन डिटेल्स, ओके एंड दीज आर द DLL फाइल्स इन योर सिस्टम 32 मशीन, ये सब कुछ सिस्टम 32 के अंदर है, ओके समझ में आया, तो यहां से आप चेक कर सकते हो सर कमेंट 1 सेकंड बोलिए सॉरी सिगवेरिफ, सिगवेरिफ। आज मैं आप लोगों का नोट शेयर कर दूंगा, ठीक है सारा ओके सिग्वेरिफ सिगवेरिफ डॉट डॉट exe, ओके ठीक है। तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है जिसके थ्रू आप ये सारा कर सकते हो। एंड ऑलरेडी मैंने लिनक्स की जो सीरीज बताया था उसमें बताया था कि ls स्पेस स्लैश के अंदर आप ट्राई कर लेना, ls स्पेस -s स्पेस स्लैश एंटर, तो ये जितनी भी फाइल्स हैं दीज आर द फाइल सिस्टम हायरार्की फॉर योर लिनक्स मशीन, ओके एंड इफ यू हैव आइडिया अबाउट दीज ऑल फाइल सिस्टम हायरार्की देन डेफिनेटली यू कैन यू यू विल बी एबल टू एक्सेस द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग योर फाइल लोकेशन, रिगार्डिंग योर एनी मॉडिफिकेशन इन पर्टिकुलर फाइल, ओके लाइक इफ यू वॉन्ट टू चेंज नेटवर्क बेस्ड सर्विसेस इन एनी टारगेट मशीन विच हैव लाइनेक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, सो वॉट यू कैन डू, यू कैन कॉम्प्रोमाइज द मशीन फर्स्ट, ओके लाइक हैकर और अटैकर कैन कॉम्प्रोमाइज द मशीन एंड देन ट्राई टू मेक एनी चेंजेस इन इन नेटवर्क बेस्ड सर्विस, सो व्हाट इज द लोकेशन ऑफ नेटवर्क बेस्ड सर्विस इन योर लिनक्स मशीन, ATC आर HC, ओके ATC, ओके लाइक इफ यू वांट टू मेक एनी चेंजेस इन DNS आर DHCP बेस्ड सर्विसेज देन यू कैन गो विथ HC डेटाबेस, आर इफ यू वॉन्ट टू मॉडिफाई द यूजर नेम डिटेल्स देन यू कैन, आर हैकर अटैकर कैन यूज द फाइल सिस्टम हायरार्की ऑफ होम, ओके सो दीज आर द फाइल सिस्टम हायरार्की लाइक MNT फॉर माउंट पॉइंट ऑप्ट प्रॉक OPT, और ये जो ऑप्शंस है इट कंटेन्स द एप्लीकेशन ऑफ सॉफ्टवेयर पैकेजेस, ओके OPT contains the application of software packages and also root contains the root information, S bin for system binary, bin for binary, temp for temporary data, USR contains the information regarding utility of any application programs, okay and also you can see
like USR contains the word list. Okay, var, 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 var stand for, this is the मतलब कि एक ऐसी सर्विस है, सिंपल यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो भी हमारी लाइक रनिंग सर्विसेस है, वेब बेस्ड, अपाचे और ऐसे कुछ, तो वो सब यहाँ पे स्लैश वर और इन सब चीजों के अंदर स्टोर होता है। किसी भी डायरेक्टरी को चेक करने के लिए ls space hyphen या ls space slash वर के अंदर चेक करोगे, एंटर करोगे, सो सी दिस इज द डिटेल्स, लाइक www वेब सर्विस का डेटा यहाँ से आप एक्सप्लोर वो डिप्लॉय कर सकते हो, एंड ऑल्सो यू कैन लॉग मेल्स, ऑप्ट डिटेल्स एटसेट्रा एटसेट्रा। ओके, सो ये थोड़ी सी डिटेल्स आप इसके बारे में पढ़ लेना, नो नीड टू गो फॉर डेप्थ, बट यू शुड नो आर यू विल लर्न दीज ऑल थिंग्स, ये थोड़ा सा सीखना पड़ेगा आप लोगों को, तो देख लेना एक बार। ओके, ये सारी चीजें हैं विच विल वेरी मच हेल्पफुल टू परफॉर्म द सिस्टम बेस्ड अटैक, ओके, इन लिनक्स मशीन। कल मैंने जो लिनक्स मशीन कॉम्प्रोमाइज किया था उसको आपने देखा ही था, एंड ये थोड़ा सा पढ़ लेना, आर का मतलब क्या होता है, डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, आर एक्स या आर डब्ल्यू एक्स की परमिशन क्या होती है, तो ये सारी चीजें देख सकते हैं। एंड पैसिव ऑनलाइन अटैक और एक्टिव ऑनलाइन अटैक आप लोगों ने यहाँ पे देखा। पैसिव ऑनलाइन अटैक में मैंने एस टी ट्रैक एक एप्लीकेशन दिखाया था, और एस टी ट्रैक एप्लीकेशन अगर आपके मशीन पर नहीं है, सूडो स्पेस हाइफन आई में रूट की या रूट प्रिविलेज की एंट्री ले लेता हूँ, लाइक एपीटी स्पेस हाइफन गेट स्पेस सी गेट स्पेस इंस्टॉल, एंड क्या मैंने बताया था, ST track. So see, this is the ST track application or tool. You can type ST track and hit enter. तो ये एक सिंपल छोटा सा टूल है जो डाउनलोड हो जाएगा, एंड देन यू कैन रन एस टी ट्रैक टू परफॉर्म द पैसिव आर ऑफलाइन अटैक आर ऑफलाइन पेन टेस्टिंग फुट प्रिंटिंग। देन यू कैन टाइप एस टी एच टी टी आर ए सी के ट्रैक एंड हिट इंटर। ओके, नाउ यू कैन सी दिस इज द प्रोजेक्ट नेम, आप कोई भी एक प्रोजेक्ट नेम दे दो, लाइक मैं यहाँ पे दे देता हूँ माई फर्स्ट प्रोजेक्ट, माई फर्स्ट प्रोजेक्ट एंड हिट इंटर, एंड पर्टिकुलर पाथ ऑफ डायरेक्टरी बेस पाथ कहाँ पे वो होना चाहिए, तो आप कोई भी दे देंगे, अदरवाइज ये रूट के वेबसाइट करके एक डायरेक्टरी बनाएगा वहां पे रखेगा। ओके, एंड देन हिट एंटर और एंटर द यूआरएल, तो मैं यहाँ पे यूआरएल जो भी टाइप कर दू, तो जिस वेबसाइट का आप कंटेंट ऑफलाइन रखना चाहते हो उसका, या जिस सर्वर का, यहाँ पे उसका यूआरएल टाइप कर दो, लाइक मैं यहाँ पे xyz.com कुछ भी कर दू तो उसकी इंफॉर्मेशन ये एड कर लेगा, एंड देन एंटर कर देना है, बाकी वो ऑफलाइन डाउनलोड करके आपके रूट के लोकेशन पर सेव कर देगा, तो सिंपल। ओके, तो ये सारी चीजें हैं, एंड लास्ट वन हम लोग यहाँ पे इस चैप्टर को एंड करेंगे, टू क्रिएट अ पेलोड फॉर विंडोज 7 मशीन। ओके, एंड इट इज टू इजी बट लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड, लाइक दिस इज द विंडोज 7 मशीन। ओके, एंड आई एम गोइंग टू क्रिएट अ पेलोड फॉर विंडोज 7 मशीन, आई डोंट नो व्हाट इज द एग्जैक्ट वैल्यू RIP for Windows 7 machine. So let me collect the information for target machine, like nmap space nmap. Okay, space. First we have to check what is the gateway or root details for my machine. Okay, so this is the root details for my machine. I am going to type nmap space 192.168.220.0/24. Okay. Like how many targets are available on the particular network location, okay, or the particular CIDR. So it will take a little time, like 220/24. Okay, hit enter. Okay. So, इसमें कितनी आईपीज हैं देख लेते हैं, विंडोज 7 होना चाहिए। ओके, सो आई हैव वन आईपी व्हिच इज 220.1, दिस इज द गेटवे,
एंड एन मैप कलेक्ट वन मोर इंफॉर्मेशन लाइक 192.220.2 एंड द पोर्ट द ओपन पोर्ट फॉर दिस पर्टिकुलर मशीन इज 53 TCP एंड आई थिंक दिस इज नॉट विंडोज 7 मशीन. And if you want to collect the operating system or any other details like service version and operating system detail, then you can type hyphen A with the target IP. Okay. And this is the another IP, which is 220.133. And it have multiples of vulnerability. Okay. So let me check what is the running operating system for this IP. So you can check same for this IP, for this IP, and also for this IP, okay? And this is for your another network host. Okay, so let me check nmap space hyphen capital O space 192.168.220.135, okay? And hit enter, 133. There is no 135, 133, and then hit enter. It will show you the all details about your running machine. So running machine have Windows 7 operating system, okay? And this is the service pack version, like service pack version 1, SP1. And you can create payload for this particular machine, okay? Our OS details, Microsoft Windows 7, service pack 0 or service pack 1. It may be show you the exact information, approx exact information, not 100% accurate information, but you can say this is the enough for hacker or attacker, okay? And you can guess the operating system. Already ये खुद बता रहा है कि ये हमारा है, तो exactly यही है, आप यहाँ पे देख सकते हो. Now next thing, you can create a payload for your Windows or for your Windows 7 machine. So, थोड़ा सा यहाँ पे लंबा हमें प्रोटोकॉल्स और सारी चीजें लेकर चलना होगा. ओके, सो सेकेंड सेशन स्टार्ट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसके अंदर कैसे हम लोग पेलोड. किसी को है आइडिया कोई ऐसा टूल या जो भी है पेलोड क्रिएट करा जा सके? सर एमएसएफ विनम करके कुछ देख रहे हैं. हाँ, एक एमएसएफ अपडेट है हमारा, इसको हम सबसे पहले ट्राई कर लें, और ये जो टूल है ये हमें इंस्टॉल कर लेना होगा. इसको इंस्टॉल कर देने से ये होगा कि जो भी लेटेस्ट अपडेट है ये आपको मिल जाएगा. सो आई थिंक यहाँ पे हमें कुछ अपडेट भी दे रहा है ये. सो मैं इसको कंप्लीट अपडेट हो जाने देता हूँ, 136 MB का, एंड दिस विल हेल्प मी टू फाइंड द एग्जैक्ट पेलोड फॉर दिस पर्टिकुलर मशीन. ओके, सो आई थिंक दिस इज द ओल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, सो आई डू नॉट नीड टू upgrade or update the meta exploit code, because already Windows 7 meta exploit framework contains the lots of vulnerability or exploit or payload for Windows 7 machine, because this is the old operating system. Windows 11 की अगर बात करें तो मैं भी इसके साथ ना हो, तो इसलिए आप इसको अपडेट रख लेंगे अकॉर्डिंग टू योर लेटेस्ट वल्नरेबिलिटी एंड पेलोड के लिए, कि ये प्रॉपर उस तरीके के कॉन्टेंट्स को रखा हो. ओके, तो ये फिर वर्क करेगा. फाइनली इतना करने के बाद कुछ और टास्क यहाँ पे आपको परफॉर्म करना पड़ेगा, लाइक मैं एक अनदर टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ, एंड आई नीड टू लर्न और आई नीड टू, इसको मुझे ऑफ करना है. सर काले लिनक्स में जस्ट टाइप करने से इंस्टॉल हो जाएगा क्या? हाँ. सेटअप करने का जरूरत नहीं होता क्या सर? नहीं. ठीक है, सो दिस इज द सेकेंड टर्मिनल where I am going to install the Apache server, okay, in Kali Linux. Because without Apache server, you cannot deploy any .exe or any application or any file for your Windows 7 machine, okay? And if any victim try to access or try to find the some cracked version for Windows 7, okay? So what he can do, he will... ये क्या करेगा, ये क्या कर सकता है? ब्राउजर खोलेगा एंड सर्च मारेगा वेबसाइट गूगल पर, राइट? कि हाउ टू क्रैक विंडोज 7 क्रैक्ड सॉफ्टवेयर और विंडोज 7 ये, ओके, लाइक दैट. ओके, एंड आल्सो मेनी मेनी मतलब कि यंगस्टर्स आर
गेमर्स ट्राई टू हैक पबजी, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंसोल. ओके, बहुत सारे ऐसे मेरे पास मैसेजेस भी आते हैं कि सर पबजी में ये चीज बाईपास करना है, पता नहीं क्या क्या. मैं तो कभी उसको खेला भी नहीं, तो पता नहीं क्या नाम लेते हैं. तो मैं बोलता हूँ ठीक है, साइबर सेल या पुलिस वालों के पास चले जाओ, वहां पे तुम्हारी हेल्प अच्छे से कर देंगे. बहुत सारे ऐसे होते हैं, मुझे बस एक व्हाट्सअप है, ऐसे बोलता है बंदा. बहुत सारे इतने मैसेजेस पड़े रहते हैं कि मुझे बस व्हाट्सअप ये करना है, और कसम से मैं अपने लिए कर रहा हूँ, बस ये मेरा है, और मैं पैसे दे दूंगा, कितने में करोगे. एक को तो मैंने एक बार बोला था कि 1 लाख, वो मैंने बोला था कितना, बहुत ज्यादा बोला था मैंने, कहा 50 लाख. मैंने बोला 50 लाख लेंगे और तुम्हारा हैक कर देंगे, दोगे? तो बोला कि बहुत ज्यादा है, और या ईमेल आईडी में क्या है, कुछ नहीं है. तो हमने कहा तो वही तो मैं तुमसे बोल रहा हूँ, अगर किसी ने तुम्हारी आईडी कॉम्प्रोमाइज करा है, साइबर सेल में जाओ, पुलिस की हेल्प लो, अभी देखो तुम्हारा हेल्प होएगा सारी चीजें. नहीं तो वो एकदम मैसेज करके वो कर दिया था. फिर मैंने कहा तो कह रहा है कि, फिर मैंने कहा दोबारा, फिर वो नहीं करता. अनवांटेड बहुत सारे ऐसे इंटरनेट पर हैं जो थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन जानने के बाद बड़े बड़े लोगों को टारगेट बना लेते हैं. सो वी शुड ऑलवेज रिमेम्बर दैट देयर इज नो नीड टू बाई आर नो नीड टू गो विद एनी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस. ओके, ऑलवेज यूज जेन्युइन सोर्स टू डाउनलोड एंड इंस्टॉल द एप्लीकेशन इन योर मशीन. ओके, सो अभी 24% हमारा एमएसएफ कंप्लीट हुआ है. नेक्स्ट हम लोग अपाचे सर्वर रन कर लेते हैं. सो ऑलरेडी अपाचे सर्वर का वीडियो आप लोग देख लेना, डेडिकेटेड वीडियो जो प्लेलिस्ट मैंने भेजा था. नहीं आता है तो ये सिंपल, मैं यहाँ पे टाइप करूंगा apt-get install apache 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 2 एंड एंटर. आई थिंक ऑलरेडी एक डिवाइस, एक मतलब बैकग्राउंड में सर्विस रन कर रही है, तो मैं यहाँ पे रन नहीं कर सकता. सो लेट मी चेक इज देयर एनी अपाचे सर्विस विच ऑलरेडी इंस्टॉल्ड इन आवर मशीन. सिस्टम CTL स्पेस स्टेटस स्पेस एंड HTTP apache अपाचे अपाचे 2.services. आई थिंक ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, बट इट इज नॉट एक्टिवेटेड. सो वॉट यू कैन डू एंड वॉट इज द नेक्स्ट प्रोसेस टू एक्टिवेट द पर्टिकुलर सर्विस, यू कैन टाइप सिस्टम CTL एंड स्टार्ट स्पेस अपाचे 2.service, राइट, अपाचे 2.service एंड हिट इंटर. नाउ यू कैन टाइप योर यूजर पासवर्ड एंड सी स्टेटस अपाचे 2 सर्विस, नाउ इट इज रनिंग. ओके, ये हमारा ओके हो गया, अपाचे की सर्विस वर्किंग में हो गई. एंड नेक्स्ट आपको क्या करना है, क्लियर करता हूँ मैं स्क्रीन को. ls space slash जो अपाचे की सर्विस होती है वर के अंदर, www की एक एंट्री होती है, और यहाँ पे html एक सर, लिखता हूँ. मेरा ये इंस्टॉल नहीं हो रहा है अपाचे 2 ये वाला क्यों, क्या एरर आ रही? सर। एरर बोल रहे कुड नॉट ओपन लॉक फाइल, ऐसे कुछ कह रहे, तो अनेबल पाचे टू एक्वायर द DPKG ये वाला आ रहा है। हाँ कौन सा, खाली लिनक्स यूज कर रहे हो? सर, काली जी तो स्क्रीनशॉट मुझे शेयर कर देना. ओके, मैं देखता हूँ, या मैंने ठीक एक है सर। डेडिकेटेड वीडियो इस पे बनाया है पाचे, उस पे आप ट्राई कर लो देखकर, सेम वो करके. हाँ अच्छा, आप देखो, सर मेरे को लिंक सेंड कर दीजिएगा। ठीक है, देखो यहाँ पे ठीक सबसे पहले मैं यहाँ पे काम करता हूँ, लाइक अपाचे की सर्विस एक्सेस करना चाहता हूँ. तो अपाचे की सर्विस के लिए मैं अपनी मशीन का आईपी चेक करूँ, लाइक इफ कॉन्फिग स्पेस ये, सो 192.168.1.220.130. ओके, सो 192.168. ओके, तो अपाचे 2 डेबियन ऑलरेडी, देखो हमारा वेब सर्वर चल रहा है, और हम इस वेब सर्वर से क्या कर सकते हैं, डिप्लॉय कर सकते हैं डिटेल्स. ओके,
तो अभी हमारा 43% MSF कंसोल हुआ है, आई थिंक ये जल्दी ही हो जाए, एंड नेक्स्ट ये हमारा वर्क कर रहा है, देन इट इज ओके। नाउ यू कैन कन्वर्ट दिस पर्टिकुलर लिंक इन डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिक्योर्ड लिंक, ओके, विद द हेल्प ऑफ लिंक कन्वर्टर, आर यू कैन यूज जीमेल अकाउंट ऑल्सो। आई ऑलरेडी टोल्ड दैट हाउ यू कैन यूज जीमेल अकाउंट टू कन्वर्ट द IP into a special link, okay? And also you can send that particular link with anyone, okay? And then you can monitor the activity for given link. And lots of मतलब students and lots of people can visit on the particular link. जो भी है मतलब लिंक उस पे विजिट कर सकते हैं, और उस पे आप मॉनिटरिंग लगा कर रखे हैं तो डेफिनेटली यू यू विल गेदर द इंफॉर्मेशन अबाउट टारगेट एंड ये सारी चीजें होती हैं। तो मैं यहाँ पे ट्राई करता हूँ, मैं यहाँ पे लिंक वगैरह कन्वर्जन ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो बार बार उस चीज को क्या दिखाना, मैं क्लियर करता हूँ यहाँ पे। म्यूट रखो ना अनिल, जब भी वॉइस प्रॉब्लम है तो म्यूट रखो, डिस्टर्बेंस होता है, सोचते हैं बोलना ना पड़े, जल्दी से अपने से खुद कर लो। क्या मैं बता रहा था, हाँ, सो नेक्स्ट हमें क्या करना है, RM स्पेस हाइफन RF, जो भी मतलब हमने HTML के अंदर इंफॉर्मेशन रखा हुआ है उन सभी चीजों को डिलीट कर देना है। तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, MV स्पेस स्लैश वर्क के अंदर जो हमारा www है उसके अंदर जो HTML है, अब HTML के अंदर कुछ कंटेंट रखा गया होगा। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं लाइक ls स्पेस स्लैश वर्क के अंदर www.html, तो ये दो फाइल्स हैं, index.html, index.nginx, जो कि यहाँ पे ये दिख रहा है, ओके। इफ यू हैव एनी वेबसाइट कंटेंट आर इफ यू हैव एनी वेल डेवलप्ड वेबसाइट कंटेंट आर इंडेक्स, देन यू कैन यूज द पर्टिकुलर वेबसाइट इंडेक्स हियर, ओके। जैसे यहाँ पे ये जो आ रहा है, अपनी वेबसाइट का कंटेंट यहाँ डाल दो, यहाँ दिखने लगेगा, उस पे डाउनलोड बटन वगैरह लगा दो, जो भी डाउनलोड बटन और ये सब चीजें होती हैं, तो बंदा उस पे जाएगा तो जब भी क्लिक करके डाउनलोड करेगा तुम्हारा पेलोड वहां से एग्जीक्यूट कर जाएगा, ये सारी चीजें होती हैं। सो मैं यहाँ पे डिफॉल्ट जो ये पेज है इसको हटा देता हूँ, या इसको मूव कर देता हूँ स्लैश HTML के अंदर, वर www.html के अंदर ढेर सारी फाइल्स हैं, तो स्टार लगाते हैं, इसके अंदर जो भी डेटा है वो स्लैश होम, और होम के अंदर एक काली लिनक्स वो यूजर है, इसके डेस्कटॉप पर मूव हो जाए, ओके, डेस्कटॉप पर मूव हो जाए। बट डेस्कटॉप पर मैं एक काम करता हूँ, एक फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ लाइक mkdir स्पेस स्लैश डेस्कटॉप स्लैश होम काली डेस्कटॉप, और मैं यहाँ पे एक अपाचे डिफॉल्ट पेज, ये पेज की अगर मुझे कभी जरूरत पड़ेगी तो मैं यहाँ से दोबारा ले सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे अपाचे डिफॉल्ट पेज के अंदर ये डेटा मूव कर दिया, कह रहा है परमिशन डिनाइड, यू हैव नॉट अप्रोप्रिएट परमिशन टू मूव द डेटा। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, MV से पहले सूडो लगा देता हूँ, ओके, फॉर सूडोस इंफॉर्मेशन, एंड देन सी नाउ देयर इज नो एनी डेटा, ls स्पेस स्लैश वर www/html/enter, सो देयर इज नो डेटा। नाउ नेक्स्ट यू कैन क्रिएट योर ओन पेलोड एंड पुट दैट पर्टिकुलर पेलोड इनटू द लोकेशन ऑफ वर www.html, एंड देन यू कैन परफॉर्म द नेक्स्ट स्टेप एंड यू कैन लॉन्च योर अपाचे सर्वर एंड वेट फॉर पीपल्स आर टारगेट कि वो उस पे कभी क्लिक करके जाता है। एंड ऑल्सो यू कैन यूज डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड टू क्लिक टू गेन द क्लिक बाय द टारगेट, कि मतलब टू गेट अ क्लिक बाय द टारगेट ऑन पर्टिकुलर पेलोड। तो उसके लिए उसको बोलना पड़ेगा हाय दिस इज मी दिस इज दिस पेलोड एंड एवरीथिंग, बहुत सारी चीजें तरीका लोग यूज करते हैं, थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस एंड फेसबुक चैट व्हाट्सएप चैट मल्टीपल्स ऑफ थिंग्स। तो ये मैंने गलती कर दिया क्या, फिर से यहाँ पे फ्रेमवर्क अपडेट करके, इतना स्लो चलता है, 530 Mbps की स्पीड पर हमारा इंटरनेट और ये KB में भी चलता है, बहुत स्लो इंफॉर्मेशन होती है। मतलब 136 MB डाउनलोड करने में ये इतना टाइम लेता है, इनको
आई थिंक कि अगर हम इसकी रिपोजिटरी फिक्स करने के लिए जाते हैं तो कर सकते हैं, बट vim space slash opt slash source list apt slash चलो msf console, ओके हम लोग टाइप करके एंटर कर देते हैं और कोई फायदा नहीं इसको टाइप करके एंटर करने से, हमें sudo space msf console लेना पड़ेगा। जब तक हमारा ये अपग्रेड हो रहा है हम लोग क्यों ना पेलोड क्रिएट कर ले, क्योंकि टाइम भी हो गया है। सो क्लियर करते हैं एंड हम यहाँ पे लिखेंगे msf venom, ओके msf venom space hyphen p है ना पर्टिकुलर पेलोड के लिए। एंड ये हमारा विंडोज मशीन है तो मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ विंडोज win क्लियर msf venom hyphen p विंडोज स्लैश। अब यहाँ पे मीटर पीटर, ओके मीटर पीटर एंटर। अभी यहाँ पे कह रहा कंप्लीटिंग फाइल। अब मीटर पीटर अगर यहाँ पे नहीं दे रहा है तो मे बी ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट नहीं कर रहा है, तो हम लोग एक काम कर सकते हैं sudo यूज कर सकते हैं स्पेस स्लैश और msf venom एंड देन हाइफन p स्पेस स्लैश विंडोज नहीं ले रहा है कोई नहीं, मैनुअली सब टाइप करते हैं मीटर PRETER प्रिटर स्लैश रिवर्स हाइफन टीसीपी, ये टीसीपी बेस्ड हम रिवर्स अटैक करेंगे। सो टीसीपी स्पेस एंड लोकल होस्ट की आईपी एल होस्ट। लोकल होस्ट क्या है हमारा, अभी मैंने दिखाया था यहाँ पे, सो 130 है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा 192.168.22.220.130, ओके एंड लोकल पोर्ट इज इक्वल टू कोई भी एक पोर्ट वैल्यू मैं ले लेता हूँ 333 है ना, ये मैंने कर दिया स्पेस हाइफन एफ एग्जीक्यूट कराना है .exe फाइल में और इसका लोकेशन देना है कि कहाँ पे ये बने स्लैश होम काली काली के डेस्कटॉप पर ये किस नाम से बने, तो win7crack.exe ऐसे करके ये बने और सिंपल इतना करके हम एंटर करते हैं, देखते हैं क्या कोई एरर देखने को मिलता है। यहाँ पे विंडोज से पहले स्लैश नहीं लगाना है, ये जो है यहाँ पे स्लैश नहीं होगा, एंटर करो। ओके फाइनल साइज ऑफ .exe फाइल इज 73802 बाइट्स, ओके सो क्रिएट हो गया ls स्पेस स्लैश ls स्पेस से चेक करें तो ls स्पेस स्लैश डेस्कटॉप ls स्पेस डेस्कटॉप एंटर, तो डेस्कटॉप पे देख सकते हो एक बिन 7crack.exe ये बन गया। और अगर मैं विंडोज इस पर अगर देखूं तो ये एक exe फाइल भी दिखा रहा है, यहाँ पे एक्सटेंशन भी दिखा रहा है, ओके
सो हमारा बन गया। अभी हमारा नेक्स्ट ऑप्शन ये आता है कि अब हमें प्लान करना है कि हमारा इसको एग्जीक्यूट कैसे कराए। तो यहाँ पे हमारा MSF की जो डिटेल्स है वो ओके हो गई। अब MSF कंसोल के अंदर आ जाते हैं। सो फाइनल स्टेप, अभी यहाँ पे हम लोग यूज करने वाले हैं sudo space mv। मूव करते हैं किसको, स्लैश होम के काली के अंदर डेस्कटॉप पर एक win7 करके डेटा है, इसको मूव करना है स्लैश वर्क के अंदर, वर्क के अंदर और www के अंदर, html के अंदर एंटर। और अब यहाँ पे जब ये बंदा इसको रिफ्रेश करेगा तो इसको ये वाला डेटा मिलेगा, क्योंकि पुराना डेटा मैंने वहां से हटा दिया। एंड देन यू कैन कन्वर्ट दिस पर्टिकुलर लिंक इन डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ URL। ऑलरेडी आई टोल्ड हाउ यू कैन यूज योर जीमेल आईडी और अनदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोर्सेस। ओके, योर जीमेल आईडी इज बेस्ट टू कन्वर्ट दिस पर्टिकुलर लिंक इन टू अनदर लिंक। ओके, लाइक MSF कंसोल, ये सारी चीजें हो गई। एंड अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे यूज एक्सप्लॉइट, ओके, एंड मल्टी हैंडलर। अभी हमें दोनों तरफ से डेटा एक्सप्लॉइट करना है कि उधर से इधर हमारा डेटा आता रहे, जो भी वो उधर काम करे। अभी कैसे एक सिंपल से एप्लीकेशन से, एक पेलोड से, एक्सप्लॉइट से हम उसका एक डेटा कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, जो कुछ भी है। सेट पेलोड, एंड पेलोड को मुझे सेट करना है किसके लिए, विंडोज के लिए, WIND विंडोज स्लैश मिटरप्रिटर एंड स्लैश रिवर्स TCP। अपने MSF कंसोल या पेलोड हैंडलर को बताओ कि तुम्हारा रिवर्स TCP एंड क्या क्या किस बेस पर करना है। तो रिवर्स TCP एंड एंटर कर दो। और यहाँ पे सेट एल होस्ट, अपने लोकल होस्ट का IP जो भी सेट किया था उसको यहाँ पे बताओ। जो ऊपर डिटेल्स दिया था वही यहाँ पे देना है, इसको गलत नहीं होने देना है। तो 130 यही मैंने दिया था ना बनाते समय, क्या दिया था, 130 तो दिया था। अभी 130 एंड देन एंटर कर देंगे। अभी नेक्स्ट हमारा सेट एल पोर्ट, लोकल पोर्ट जो भी वहां दिया था, तो मैंने दिया था 333 फोर टाइम एंड एंटर। एंड नेक्स्ट हम लोग रन कर देंगे। जैसे इधर रन किया, स्टार्टेड रिवर्स TCP हैंडलर फॉर दिस पर्टिकुलर IP एंड दिस इज द पोर्ट नंबर। ऑलरेडी जब मैंने ये पेलोड एग्जीक्यूट किया, सॉरी बनाया था, तो मैंने यहाँ पे ये पोर्ट नंबर दिया था और ये IP दिया था। तो ये दोनों पोर्ट और IP एक साथ ऐड हो गए और यहाँ पे एक्शन में आ गए, मॉनिटरिंग के लिए स्टार्ट है। अब ये बंदा जैसे इस पे क्लिक करेगा, अभी देखना यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन गैदर करना स्टार्ट कर देगा और ये ढूंढेगा कि भाई मुझे चाहिए कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो Windows 7 को क्रैक करे और ये सब चीजें। इसने यहाँ से डाउनलोड कर लिया और इसको रन कराना है। रन जैसे यहाँ पे क्लिक करेगा, यहाँ देखो Session 1 ओपेंड, ये 130 133 पर एक सेशन ओपन कर लिया और इनका सॉफ्टवेयर भी नहीं इंस्टॉल होगा। बस अब इधर कोई जरूरत नहीं है। अब हम लोग इधर क्या कर देंगे, लिखेंगे SHELL सेल और एंटर कर देंगे। अभी देखो यहाँ पे किसके अंदर आ गए, सी यूजर एडमिनिस्ट्रेटर डाउनलोड्स के अंदर। और यहाँ पे DIR जो भी डेटा होगा यहाँ चेक कर सकते हो, डाउनलोड के अंदर क्या रखा है। तो Win7 ये करके और कुछ फाइल यहाँ पे भी है, तो ये Windows 7 की डाउनलोड फाइल्स हैं, देख सकते हो Win7 करके ये। ओके, एंड अगर मैं यहाँ पे IP कॉन्फिग लिखता हूँ, एंटर करता हूँ, तो ये देखो उसकी IP है। ओके, ये Windows 7 मशीन की IP है। और यहाँ पे CMD से ट्राई कर सकते हो, लाइक IP कॉन्फिग एंटर एंड दिस इज द IP डिटेल्स। एंड ऑल्सो यू इफ यू हैव आइडिया देन यू कैन यूज डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन मार्क लगाओ या हाइफन हाइफन हेल्प एंटर हाइफन एच एंटर, क्या होता है यहाँ पे। अच्छा, मैं ऑलरेडी बाहर आ गया हूँ। सो विंडोज की जितनी भी कमांड्स होती है वो सब यहाँ पे एग्जीक्यूट कर सकते हो, राइट। तो क्या क्या चीजें हो सकती हैं, लाइक फाइल बनाना, फोल्डर बनाना, डायरेक्टरी बनाना, है ना, एंड कोई पर्टिकुलर प्रोग्राम को यहाँ से वो करना, है ना, टास्क वगैरह को किल करना, जो भी है वो सब यहाँ से कर सकते हो। एंड
और भी अगर कोई फाइल या कोई पर्टिकुलर स्क्रिप्ट वगैरह बनाना है, टेक्स्ट फाइल बनानी है, तो वो सब यहाँ से बना सकते हो, है ना, कॉपी पेस्ट जो भी करना है। तो ये सिंपल हमारा रहा कि कैसे एक पेलोड हमारे विंडोज 7 या विंडोज मशीन के लिए एग्जीक्यूट किया जाता है। अभी मैं यहाँ से कर देता हूँ एग्जिट, अब मैं बाहर आ गया, एंड अगेन मैं यहाँ पे लिखूँ SHELL सेल, एंटर, तो ये दोबारा लॉग इन कर लेगा। ओके, क्योंकि ये अभी भी उस सेशन के अंदर है, तो ये सारी चीजें होती हैं, और जो भी यहाँ पे ये ट्राई करेगा इसको ये मिलेगा। ये बंद कर देगा एप्लीकेशन, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एप्लीकेशन बंद कर दे उससे इसको मतलब नहीं है, यहाँ पे देख सकते हो। क्लियर है? शट डाउन --S-T-0 एंड एंटर, और देखो ये हमने यहाँ से कमांड दिया और उधर हमारा एक्शन परफॉर्म हो गया।